Very good afternoon to my dear students. I welcome you my YouTube channel N Talukdar Maths, and I hope you all are doing your studies very well. And this crucial time of pandemic situation, your time is passing, so your concentration and study should be very very important to do good result in final examination. So this is the high time for studies, so don't waste your time. In the last class, I have discussed about the definite integral, okay, and solve some problems. Today I am going to discuss a very important aspects of definite integral, that is called properties of definite integral. Properties of what? Definite integral. That is very useful, because using these properties, every year questions are asked in the final examination, and which is most useful for entrance level also. Okay, so here I am going to discuss about properties. The first property is, if you get any integral like integration a to b f t dt in any variable, okay, then this t can be converted into what? X. And you can write what? Integration a to b f x dx. For example, suppose that 0 to 1 z square dz, aisa agar aapko mil gaya to aapko likh sakte ho integration 0 to 1 x square dx, okay, the z can be replaced by what? X, original integral, okay. So that is the property. The first property is simple. Now the next property, this is called lower limit and this is called upper limit. So integration a to b f x dx kya hoga jab aap limit ko change karenge, interchange karenge, theek hai, interchange karenge. When you interchange the limit, then what happen? There will be a negative sign multiply, okay. For example, suppose that 0 to pi by 2 sin x, 0 to pi by 2 sin x dx, iska integral kya hoti hai dekh lo ek bar. Simple sa integral le le, aap loge example ke zariye samjhata hu. Suppose integration x dx is 0 to 1, okay, to ye kya hai x square by 2, to limit iska value 0 1 put karo, to what is the value? Upper limit, अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट, तो रिजल्ट हाफ माइनस जीरो, तो हाफ होगा, ठीक है. इफ सपोज इंटरचेंज द लिमिट 1 टू 0 करें, 1 टू 0 कर दे, तो उसका इंटीग्रल क्या हो रहा है? एक्स डी एक्स इजिकल टू वाट? एक्स स्क्वायर बाय 2 लिमिट 1 टू 0, ओके. एंड इफ यू पुट लोअर लिमिट फर्स्ट, रिजल्ट इज 0, एंड अपर लिमिट देन माइनस हाफ, ओके. Finally, your result becomes what? Minus half. Understood? And you see this integral 0 to 1 f x dx, iska value kya hai? Half hai. Aur iska value kya hai? Minus hai. So ultimately result mein kya ho raha hai? Ek minus multiply ho raha hai ki nahi? Original integration 0 to 1 f x dx kya hai? Half hai. Aur after interchanging the limit, you are getting a negative sign multiplied with the original result. That's why you can say integration a to b f x dx is equal to integration b to a f x dx. So if limit interchange karenge, then a minus will be multiplied. Minus means minus 1 will be multiplied, okay. Now the property, integration a to b f x dx, integration a to b f x dx is equal to integration a to c f x dx plus c to b f x dx. Do integral mein aap separate kar sakte ho. So if you know c is a point lying between a b, because this integral is defined in the closed interval ab, closed interval ke ab ke beech, this is your closed interval, okay. If you know a particular point c, aapko pata hai ye c, aap agar confirm hai to aap ek integral ko likh sakte ho a to c, another will be c to b. For example, how you can use this particular property? For suppose integration minus 1 to 1 suppose modulus of x dx, ये इंटीग्रल आपको करना है, तो आपको मॉडुलस ऑफ x के लिए तो कोई फॉर्मूला नहीं है, पहले आपको मॉडुलस को हटाना है. तो मॉडुलस को हटाएंगे बाई यूजिंग दिस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी. दैट्स वाई प्रॉपर्टी इज यूजफुल. वी नो माइनस वन और ए वन के बीच, दिस इज माइनस वन टू वन, राइट? क्लोज इंटरवल माइनस वन टू वन इज द डोमेन ऑफ द फंक्शन. उनके बीच में एक नंबर है जीरो, अंडरस्टूड? तो माइनस वन से ज़ीरो तक सो नंबर, एवरी नंबर आर वाट? नेगेटिव. इफ यू कंसिडर एनी एक्स,
all x are less than 0. And from 0 to 1, all x are what? Greater than 0. Understood? So when I write minus 1 to 0, one interval I can use, minus 1 to one particular integral can be, its limit is minus 1 to what? 0 होगा. माइनस वन टू जीरो होगा, इसका मतलब है एक्स का वैल्यू माइनस वन से जीरो तक है. दैट मीन एक्स का रेंज यही है. उस हिसाब से एक्स क्या है? नेगेटिव है. तो मॉडुलस ऑफ एक्स क्या होती है? यू नो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ मॉडुलस ऑफ एक्स? मॉडुलस ऑफ एक्स इक्वल टू व्हाट? प्लस एक्स एंड माइनस एक्स. एंड अंडरस्टूड? सो प्लस एक्स एंड माइनस एक्स. मॉडुलस ऑफ एक्स इज इक्वल टू व्हाट? माइनस एक्स व्हेन एक्स लेस देन जीरो. So this modulus can be replaced by what? Minus x into dx plus, and from 0 to 1 another integral is what? From 0 to 1. In this case what? X is positive. When x is positive, modulus of x is equal to what? X. So this is the one application of particular integral. Okay, that's why this property is useful. It is not only that an integral a to b f x dx can be divided into sum of two integrals. It can be sum of three, sum of four, sum of five. If you know, suppose if I say a less than c1 less than c2 in this way, less than what? I am suppose cn, c2 dot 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 cn less than what b. ऐसा अगर हो जाए तो आप एक इंटीग्रल लिख सकते हो ए टू सी वन, देन सी वन टू सी टू, देन सी टू टू सी थ्री, देन सी टू सी थ्री टू सी फोर, एंड फाइनली सी एन टू बी. दैट मीन इफ यू यू कैन ऐड द इंटीग्रल इन टू एन नंबर ऑफ इंटीग्रल्स. अगर आपको ए के बीच में ये नंबर कन्फर्म पता है, आप अप्लाई कर सकते हो. दिस पर्टिकुलर इंटीग्रल कैन बी सम ऑफ टू इंटीग्रल और सम ऑफ थ्री इंटीग्रल. समटाइम्स इन ए प्रॉब्लम्स वी विल यूज सम ऑफ थ्री इंटीग्रल. Sometimes in a problem, sum of two integral. Maximum questions will be solved in sum of two integral. ऐसा हम utilize करेंगे, जैसे मैंने इसमें utilize किया है. इसको utilize करने के बाद देखो, माइनस बता रहा है x dx का integral तो आपको पता है x square by 2, and it is also x square by 2, and then you can solve the integral in very easy way. Understood? Very easy way. Okay, this is the property number 3. So there is a proof for property number 3 in your textbook. I suggest you go through the text. And what is the proof of this? You can sometimes question may be asked. Prove that this, and hence evaluate an integral. Hence evaluate an integral means what? After proving this, you have to apply this particular integral to solve the that is a definite integral. कोई भी question दिया जाएगा, उसको apply करके वो problem को solve करना. ऐसा problem coming days classes में मैं करूँगा. ठीक है? This is property. Now the property number 4, very useful property. Integration a to b f x dx. Equal to integration a to b f of a plus b minus x. How to remember this? That means इसमें क्या हो रहा है? ये जो x है, इस property में देखो क्या हो रहा है. ये जो x है इन अंदर के function के अंदर जो x है, understood? ये x क्या हो रहा है? a plus b minus x. इससे replace हो जा रहा है. इससे क्या हो रहा है? Replace हो रहा है. Replace होने के बाद जो original integral था और ये जो नया integral create किया, दोनों same रहता है, change नहीं होता. मैं example दूंगा आप लोगों को, ठीक है? Change नहीं होता है. Understood? So integration a to b f x dx can be written as integration a to b f of a plus b minus x. अगर आप x के जगह में ये दोनों लिमिट सम करके x को माइनस कर दे, दोनों लिमिट को सम करके x को माइनस कर दे, माइनस करने के बाद जो रिजल्ट आएगी, ये रिजल्ट अगर x के जगह में रिप्लेस कर दे, तो जो नया इंटीग्रल होगा, ये नया इंटीग्रल और ये इंटीग्रल क्या होगा? दोनों सेम रहेगा. मैं आई एम गोइंग टू प्रूव इट नाउ. ओके, दिस इज यूजफुल. That particular is that property I am going to prove now. So what we are going to prove? The integration a to b. Integration a to b f x dx is equal to integration a to b x is replaced by what? A plus b minus x dx. That particular property I am going to prove. So to prove it, I have to take left hand side is equal to right hand side. Okay, right hand side se shuru karenge. Right hand side is equal to what? Integration a to b f of a plus b minus x, okay, into dx.
So this particular figure is little bit complicated figure. So let us take this particular figure as that. Suppose that let a plus b minus x equal to, suppose I substitute by what? Jar, another variable. So इसको derivative करेंगे तो क्या होगा? Minus dx equal to dz. ये सारी derivative constant है, derivative zero हो जाएगी, तो dx equal to what? Minus dz. Okay. Now when you use substitution method in a definite integral, you have to change the limit. Okay. What are the limit? X, the value of a, किसका value है? X का value है. X is equal to a to x is equal to what? B. तो lower limit क्या है? X is equal to a होने से क्या होगा? Z क्या होगा? You put x is equal to a here. A cancel. Z is equal to what? B हो जाएगी. And if x is equal to b put करो, तो z is equal to क्या हो जाएगी? A हो जाएगी. इस relation में जाके देख. ठीक है? तो आपका integral क्या हो रहा है? This integral, the limit a becomes what? B. एंड लिमिट बी बिकम्स वॉट ए, और ये इंटीग्रल क्या हो रहा है? ये क्या हो रहा है? एफ जेड हो जा रहा है. एंड डी एक्स क्या हो रहा है? माइनस डी जेड. यस और नो? सो वेरी सिंपल वन. नाउ इन योर लेफ्ट हैंड साइड, इन योर जो लेफ्ट हैंड साइड आपको मिलना चाहिए उसमें लिमिट क्या है? लिमिट बी इंटीग्रेशन ए टू बी है. इसमें लिमिट इंटीग्रेशन क्या है? बी टू है. तो उसको अगर प्रॉपर्टी जो टू है उसको अगर यूज़ करें, प्रॉपर्टी टू क्या कहती है? इफ़ यू चेंज इंटरचेंज द लिमिट देन व्हाट हैपन, ए माइनस साइन विल बी मल्टीप्लाई. तो हम इसको क्या करें? इंटीग्रेशन ए टू बी लिख ले, एफ जेड डी जेड. ये जो माइनस है और फॉर्मूला की प्रॉपर्टी से और एक फॉर्म माइनस आएगा, दोनों माइनस मिलके क्या होगा? प्लस हो जाएगी. तो आप इसमें क्या यूज़ किया है उसको लिखना पड़ेगा. यू हैव टू राइट व्हाट यू हैव डू इट जो इंटीग्रेशन ए टू बी एफ एक्स डी एक्स. डोंट से प्रॉपर्टी टू, डोंट से बाई प्रॉपर्टी टू, ऐसा मत लिखो, पूरा प्रॉपर्टी लिखो. ओके, कोई कोई बुक्स में मैंने इस एनसीईआरटी में ये प्रॉपर्टी टू है, लेकिन अदर्स कोई रेफरेंस बुक मिलेगा वहाँ में ये प्रॉपर्टी टू ना होकर प्रॉपर्टी थ्री हो सकता है, लेकिन प्रॉपर्टीज है. इसीलिए डो नॉट राइट पी वन और पी टू और पी थ्री, यू राइट फुल प्रॉपर्टी. ओके, इंटीग्रेशन ए टू बी एफ एक्स डी एक्स इज इक्वल टू माइनस इंटीग्रेशन बी टू ए एफ एक्स डी एक्स. ओके, हो गया. ये प्रॉपर्टी यूज़ किया है. अभी प्रॉपर्टी वन में जाओ. प्रॉपर्टी वन में क्या है? ऐसा अगर इंटीग्रल मिले उसको एक्स में रिप्लेस कर सकते हो, कर सकते हो कि नहीं? तो आप क्या लिख सकते हो? इंटीग्रेशन ए टू बी एफ एक्स डी एक्स. ओके, बिकॉज इंटीग्रेशन एफ टी डी टी कैन बी इंटीग्रेशन ए टू बी एफ एक्स डी एक्स बाई प्रॉपर्टी नंबर वन. ये भी लिख सकते हो इधर, प्रॉपर्टी वन जो है वो लिख लेना. तो ये क्या है? ये क्या है? ये लेफ्ट हैंड साइड है. दोस्त विच इज इक्वल टू लेफ्ट हैंड साइड. फाइनली व्हाट यू गेट? इंटीग्रेशन ए टू बी एफ एक्स डी एक्स इज इक्वल टू आर इंटीग्रेशन ए टू बी एफ ऑफ ए प्लस बी माइनस एक्स. तो हम प्रूफ भी कर लिया है, तो प्रूफ के हिसाब से हम क्या कह सकते हैं? सो ये कोई भी इंटीग्रल ऐसा मिले तो एक्स के जगह में आप क्या लिख सकते हो? ए प्लस बी माइनस एक्स लिख सकते हो. जैसे मैं एक इंटीग्रल बताऊँ आपको, एक सिंपल सा इंटीग्रल, इंटीग्रेशन जीरो टू पाई साइन एक्स डी एक्स. ओके, इस प्रॉपर्टी अगर यूज तब कर सकते हो, एफ जीरो टू पाई, ये दोनों साम करें, साम करने के बाद क्या? जीरो टू पाई माइनस एक्स. आप क्या लिख सकते हो? एक्स की एक्स इज कैन बी रिप्लेस बाई व्हाट? साइन जीरो प्लस पाई माइनस एक्स. जीरो प्लस पाई माने पाई, पाई माइनस एक्स. आप देखो ये मिल गया ना इंटीग्रल. ये इंटीग्रल और ये इंटीग्रल दोनों सेम है कि नहीं, टेस्ट करना होगा. कैसे टेस्ट करें? साइन पाई माइनस एक्स इज इक्वल व्हाट? साइन एक्स बाई क्वाड्रेंट रूल. तो अल्टीमेटली क्या हुआ? ये प्रॉपर्टी यूज़ करने के बाद जो रिजल्ट आया, तो दोनों रिजल्ट आने के बाद दोनों रिजल्ट क्या हो गया? इक्वल हो गया. तो आप इस टाइप के इंटीग्रल में ऐसा प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हैं. यू कैन रिप्लेस एक्स बाई व्हाट? पाई माइनस. रिप्लेस करने के बाद फिर भी इंटीग्रल सेम रहेगा, बिकॉज साइन पाई माइनस एक्स इज इक्वल व्हाट? अगेन साइन एक्स. देयर इज नो चेंज. सो दिस इज द पर्टिकुलर प्रॉपर्टी. ओके, ये जो माइनस कहाँ से मिसिंग हो गया इसमें? बिकॉज बी टू ए को ए इंटरचेंज किया ना, इंटरचेंज करने के बाद एक प्रॉपर्टी टू यूज़ करके इंटरचेंज करने के बाद एक माइनस आएगा. दिस माइनस एंड दैट माइनस विल बी पॉजिटिव. एंड फाइनली दिस एब्जेक्ट डिजिट कैन बी रिटन एज इंटीग्रेशन ए टू बी एफ एक्स डी एक्स बाई प्रॉपर्टी वन. ठीक है,
तो ये फोन नंबर प्रॉपर्टी बहुत यूजफुल है, काफ़ी प्रॉब्लम करने वाला हूँ इस प्रॉपर्टी से, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी नंबर 5, प्रॉपर्टी 5 क्या है, इंटीग्रेशन 0 to a fx dx इक्वल टू इंटीग्रेशन 0 to a f ऑफ a माइनस x dx वेयर a इज पॉजिटिव, वेरी इंपॉर्टेंट, व्हाट इज a, a मस्ट बी ए पॉजिटिव नंबर। दिस प्रॉपर्टी एंड प्रीवियस प्रॉपर्टी ऑलमोस्ट सेम, इसमें प्रीवियस प्रॉपर्टी में क्या था, a प्लस बी एफ एक्स डी एक्स इक्वल टू इंटीग्रेशन ए टू बी एफ ऑफ a प्लस बी माइनस एक्स, इसमें तो b क्या है, a क्या है 0 है, b क्या है a, तो a प्लस बी माइनस एक्स ये क्या होगा, a की जगह में क्या आ रहा है 0, b की जगह में क्या आ रहा है a माइनस एक्स, अल्टीमेटली क्या आ रहा है a माइनस एक्स। सो दिस प्रॉपर्टी नंबर 4 एंड प्रॉपर्टी नंबर 5 आर ऑलमोस्ट सेम, इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट a इज पॉजिटिव ओनली, a इज व्हाट पॉजिटिव, बट इन प्रॉपर्टी नंबर 4 a मे नॉट बी पॉजिटिव, ए मे नॉट बी, दी अपर लिमिट क्या है या लोअर पॉजिटिव मे नॉट बी पॉजिटिव और लोअर लिमिट मे नॉट बी पॉजिटिव, ऐसा हो सकता है। इसमें क्या है, ये 100% पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। तो आप ये x को a माइनस एक्स लिख सकते हो, लिखने के बाद जो इंटीग्रल मिलेगी, ये इंटीग्रल और ये इंटीग्रल क्या होगा, दोनों सेम रहेगा। तो ये एक प्रॉब्लम है एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी से, वो एग्ज़ाम में कभी कभी प्रूफ आती है, तो मैंने प्रूफ भी करूँगा, प्रूफ कर लेते हैं। तो सर राइट हैंड साइड से शुरू करेंगे, राइट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड से शुरू किया जाए तो सेम वे दिस कॉम्प्लिकेटेड फिगर कैन बी कन्वर्ट इनटू जेड, बाई सपोजिंग ए माइनस एक्स इज इक्वल व्हाट जेड, माइनस डी एक्स इज इक्वल व्हाट डी जेड और डी एक्स इक्वल टू वाट माइनस डी जेड, लिमिट भी चेंज करें, एक्स इक्वल टू जीरो होने से ए जेड इक्वल टू वाट ए हो रहा है और एक्स इक्वल टू ए होने से जेड क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है, आई एम नॉट गोइंग टू एक्सप्लेन, यू अंडरस्टैंड, ठीक है। तो आपका जीरो का लिमिट जेड का क्या हो रहा है, ए हो रहा है, तो ये लिखिए, और एक्स का लिमिट जेड में क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है, ये भी लिख दीजिए, और ये क्या हो रहा है एफ जेड एंड dx क्या हो रहा है माइनस डी जेड। तो आप एक चीज़ देखिए कि आपका ओरिजिनल जो प्रूफ होना चाहिए, राइट हैंड साइड इज इक्वल टू लेफ्ट हैंड साइड, लेफ्ट हैंड साइड में इंटीग्रल क्या है 0 to a है, इधर में क्या है a टू 0, तो उसको इंटरचेंज करें, कैसे इंटरचेंज करेंगे, बाय यूजिंग प्रॉपर्टी नंबर 2। तो 0 to a एक माइनस आएगा और ये माइनस दोनों मिलकर क्या होगा, ख़त्म, ठीक है, इज इक्वल टू वाट एफ जेड डी जेड। तो जो मैंने ये प्रॉपर्टी यूज़ किया प्रीवियस प्रॉब्लम सॉल्व किया था, जो प्रॉपर्टी प्रूफ किया था, सेम यू हैव टू राइट प्रॉपर्टी नंबर 2 मेंशन करना, ठीक है, प्रॉपर्टी नंबर 2 मेंशन करना। ओके, नाउ एफ जेड डी जेड कैन बी रिटन एज वाट, बाय प्रॉपर्टी नंबर 1 यू कैन अप्लाई प्रॉपर्टी नंबर 1 एंड यू कैन राइट इंटीग्रेशन 0 to a एफ एक्स डी एक्स। तो मेंशन द प्रॉपर्टी हियर, प्रॉपर्टी नंबर 1 क्या, इंटीग्रेशन एट टू बी एफ एक्स डी एक्स इक्वल टू इंटीग्रेशन एफ टी डी टी, ये लिख सकते हो। और फाइनली व्हाट हैपन, ये मैंने आप लोगों को ये क्या है प्रॉपर्टी में टी लिखा था, वहाँ में जेड है, तो ये सारे वेरिएबल है, कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। समटाइम्स इन मेनी बुक यू कैन गेट इट इज़ यू और इट इज़ एस, जिसका जो मर्जी है उस हिसाब से वेरिएबल ले सकते हैं। मेरा पसंद है जेड तो मैं जेड देता हूँ, आप टी ले सकते हैं, आप यू ले सकते हैं, यू कैन डू इट, नो इशू। सो इट इज इक्वल टू व्हाट, लेफ्ट हैंड साइड, हैंस प्रूफ हो गया ना प्रूफ। तो इसका भी एक एप्लीकेशन है, ये एप्लीकेशन वाला प्रॉब्लम करेंगे। तो जो प्रॉपर्टी मैं अभी कहने जा रहा हूँ, ये प्रॉपर्टी काफ़ी इम्पॉर्टेंट है,
before going to discuss about that property, I want to know about from you, and already you got in class 11, what is even function and what is odd function. Let us review the thing again, what actually even function is and what is what odd function, which is very important concept. Even function and odd function, उसका थोड़ा graphical representation भी करेंगे, इसके बाद property में आएंगे, ठीक है? तो suppose f(x) is a function, ये cob even होगा और cob ये odd होगा, ये question है. When it becomes even, when it becomes odd. Mathematically, analytical method में यही है. एनालिटिकल मेथड करेंगे. एनालिटिकल मेथड में क्या है, फंक्शन जो है वो फंक्शन को x के जगह में अगर माइनस x पुट कर ले, ये फंक्शन है ना, उसकी x की जगह में माइनस x पुट कर दिया. माइनस x पुट करने के बाद फंक्शन का कोई चेंज ना हो, फिर f(x) मिल जाए, फिर आफ्टर रिप्लेसिंग x बाय माइनस x, इफ यू अगेन गेट f(x) देन इट इज इवन. देन व्हाट यू कैन से f(x) इज व्हाट इवन. और अगर ऐसा हो जाए x इज रिप्लेस बाय व्हाट माइनस x, आपने क्या करने के बाद आपका क्या हो गया, माइनस f(x) हो गया, तो फंक्शन में चेंज आएगी, ओरिजिनल फंक्शन नहीं रहा, उसके साथ माइनस मल्टीप्लाई हो गया, एक माइनस वन मल्टीप्लाई होगा. इफ इट हैपन देन f(x) इज व्हाट ऑड फंक्शन. f(x) इज व्हाट ऑड फंक्शन, समझ में आ रहा है? फॉर एग्जाम्पल दे दे, सपोज f(x) इक्वल टू व्हाट, सपोज एक्स स्क्वायर, एक फंक्शन लिया तो उसके जगह में आकर माइनस एक्स पुट करें, अंडरस्टूड, तो ये क्या होगा, माइनस एक्स होल स्क्वायर होगा, होगा कि नहीं? एक्स के जगह में माइनस एक्स पुट किया और ये क्या बन गया, एक्स स्क्वायर हो गया, एंड व्हिच इज इक्वल टू व्हाट f(x), तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गया, तो हमारा ये फंक्शन क्या होगा, इट इज़ व्हाट, इट इज़ व्हाट इवन फंक्शन, ये इवन फंक्शन हो जाए. समझ में आ गया? Suppose that you consider f(x) equal to what, x cube, ऐसा एक फंक्शन ले लिया, x की जगह में अगर माइनस x पुट कर ले, माइनस माइनस x cube is equal to what, माइनस x माइनस x cube, माइनस x होल क्यूब is equal to what, माइनस x cube, और ये is equal to what, माइनस f(x), understood, हो गया कि नहीं? तो f ऑफ माइनस एक्स इज इक्वल व्हाट, माइनस f(x) हो गया, तो ये फंक्शन क्या होगा, ये क्या हो जाएगी, इट बिकम्स ऑड फंक्शन, इट बिकम व्हाट, ऑड फंक्शन. देयर आर मेनी एग्जांपल्स, लाइक सपोज f(x) इक्वल टू व्हाट, कॉस x, इफ यू रिप्लेस x बाय माइनस x देन इट इज कॉस माइनस x, एंड यू ऑलरेडी नो कॉस माइनस x इज इक्वल टू व्हाट, कॉस x, सो इज इक्वल टू व्हाट, f(x), हो गया कि नहीं? तो f ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू f(x) हो गया, तो cos x क्या फंक्शन है, इवन फंक्शन है. cos x क्या है, इवन फंक्शन है. ओके, फॉर एग्जांपल सपोज अनदर एग्जांपल आई वांट टू से, सपोज f(x) इक्वल टू साइन x, तो इफ यू रिप्लेस बाय x बाय माइनस x साइन माइनस x, एंड यू नो साइन माइनस x इज इक्वल टू व्हाट, माइनस साइन x इक्वल टू व्हाट, माइनस f(x), तो ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, ऑड फंक्शन हो गया कि नहीं? अनदर एग्जांपल, सपोज f(x) इक्वल टू x स्क्वायर साइन x, ये भी एक फंक्शन है, तो रिप्लेसिंग x बाय माइनस x माइनस x होल स्क्वायर इंटू साइन माइनस x, माइनस x होल स्क्वायर इज इक्वल टू x स्क्वायर, एंड साइन माइनस x इज इक्वल टू व्हाट, माइनस साइन एक्स, तो आप फाइनली क्या हो रहा है, एक्स स्क्वायर इंटू माइनस एक्स स्क्वायर इंटू साइन एक्स, तो ये क्या है, f(x) है, तो क्या होगा, माइनस f(x), तो ये फंक्शन क्या है, ऑड है. इन दिस वे यू कैन टेस्ट, अगर x इज रिप्लेस बाय माइनस x एंड इफ यू गेट इट इज़ प्लस x देन इट इज इवन, इफ इट इज माइनस f(x) देन इट इज व्हाट, ऑड फंक्शन. ओके, एंड इफ x इज रिप्लेस बाय माइनस x, आफ्टर रिप्लेस करने के बाद कोई रिजल्ट नहीं आ रहा, ना f(x) भी आ रहा है ना माइनस f(x) भी आ रहा है, तो आप कह सकते हो ये नाइदर ऑड नॉर इवन, ये ऑड भी नहीं है, इवन भी नहीं है, ये भी आप
कुछ फंक्शन है जो नाइदर ऑड है नॉर इवन है। कब होगा? जब इफ एक्स इज रिप्लेस बाय माइनस एक्स, अगर करेंगे, करने के बाद अगर आपको प्लस एफेक्ट्स भी नहीं मिल रहा है या माइनस एफेक्ट्स भी नहीं मिल रहा है, तो इन सच केसेस यू कैन से इट इज नाइदर ऑड नॉर इवन। ओके, तो हमने एक्स स्क्वायर जो फंक्शन है वो क्या है? इवन फंक्शन है। कॉस एक्स क्या है? इवन फंक्शन है। एक्स क्यूब क्या है? ऑड फंक्शन है। साइन एक्स क्या है? अगेन ऑड फंक्शन। थोड़ा सा ग्राफ ड्रॉ करें और उसमें उसके बारे में समझने की कोशिश करें, ग्राफ से क्या पता चल रहा है हमें। ठीक है, आप लोगों को पैराबोला पता है, पैराबोला आप लोगों को पता है। आपको वाई स्क्वायर इज इक्वल टू फोर एक्स एक पैराबोला मिला और एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू फोर ए वाई और एक पैराबोला मिला, मिला कि नहीं? इसका शेप क्या होती है? ऐसा होती है या ऐसा होती है, ए पॉजिटिव और ए निगेटिव होने से। और इसका क्या है? इसका शेप क्या है? दिस इज द शेप और दिस। अंडरस्टूड? क्लियर? इसमें क्या होगी? वाई इक्वल टू व्हाट? एक्स स्क्वायर बाई फोर ए, एक्स स्क्वायर बाई फोर ए। इफ़ ए इक्वल टू वन और ए इक्वल टू वन बाई फोर, तो वहाँ से ये स्टैंडर्ड फॉर्म है, तो आप ऐसा भी एक पैराबोला मिल सकता है कि नहीं? ओके, नहीं। जब फोर ए इक्वल टू वाट वन, दैट मीन ए इक्वल टू वाट वन बाई फोर हो सकता है। तो वाई इक्वल टू एक्स स्क्वायर जो जो फंक्शन है, ये एफ एक्स है, राइट? ये क्या है? एफ एक्स है। एफ एक्स इक्वल टू एक्स स्क्वायर, ये क्या है? इट इज़ ए पैराबोलिक फंक्शन। उसका शेप क्या है? अपवर्ड पैराबोला। ये पैराबोला है, समझ में आ रहा है? दिस इज द पैराबोला वाई इक्वल टू एक्स स्क्वायर और एफ एक्स इक्वल टू व्हाट? एक्स स्क्वायर। इस पैराबोला की शेप को देख के आप अंदाजा लग रहे हो, दिस इज कॉल्ड एक्सिस ऑफ द पैराबोला, राइट? ये वाई एक्सिस है। यह क्या है? वाई एक्सिस है। इस वाई एक्सिस की दिस इस साइड में जितना उसका शेप है, इस साइड में इसका शेप सेम है। अंडरस्टूड? द शेप ऑफ द कर्व इज डिवाइडेड बाई पर्टिकुलर लाइन, इक्वली डिवाइडेड बाई पर्टिकुलर लाइन वाई इक्वल टू वाई एक्सिस। अंडरस्टूड? ये जो वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस ने क्या किया? ये शेप को इक्वली डिवाइड किया है। देन इफ एनी लाइन डिवाइड ए पर्टिकुलर शेप ऑफ ए कर्व इन टू इक्वल पार्ट्स, तो ये लाइन को हम कहते हैं लाइन ऑफ सिमेट्री। इसको हम क्या करेंगे? लाइन ऑफ सिमेट्री कहेंगे। याद रख, ये क्या है? लाइन ऑफ सिमेट्री। एंड वी से दिस कर्व वाई इक्वल टू एक्स स्क्वायर सिमेट्रिकल अबाउट इट इज कॉल व्हाट? सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस। क्या कहेंगे? वाई इक्वल टू एक्स स्क्वायर इज ए कर्व व्हिच इज सिमेट्रिकल अबाउट वाई। सिमेट्रिकल मीन्स व्हाट? शेप ऑफ द कर्व इज डिवाइडेड इनटू टू इक्वल पार्ट्स। अंडरस्टूड? इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सिमेट्री, बिकॉज इन एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल इन नेक्स्ट चैप्टर यू आर गोइंग टू ड्रॉ द ग्राफ्स एंड यू हैव टू नो अबाउट इन व्हिच एक्सिस द फंक्शन, द ग्राफ ऑफ द फंक्शन इज सिमेट्रिकल। सो ये एक पैराबोला है, उसका शेप क्या है? Any type of parabola of this type, okay, y equal to x square by 4a, this type, always symmetric. इसका shape ऐसा ही होता है, it is always symmetrical about y axis. ये क्या है? x की जगह में minus x put करो तो change नहीं होगा, the function is even. तो आप even function में क्या देखा? x की जगह में अगर minus x put करें तो क्या है? function change नहीं होता, function का सेम ही रिजल्ट रहता है। और यहाँ में क्या मिला? ये भी एक इवन फंक्शन है और ये इवन फंक्शन क्या है? सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस। तो हमें क्या डिडक्शन मिला, क्या रिजल्ट मिला? नया एक रिजल्ट मिला, ये रिजल्ट है एवरी इवन फंक्शन इज सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस, सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस। ये एक एग्जाम्पल दिया मैंने, एग्जाम्पल के जरिए आप लोगों को समझाने की कोशिश की। जैसे आप कॉस एक्स का ग्राफ, ये है एक्स एक्सिस, दिस इज वाई एक्सिस। कॉस एक्स का ग्राफ कैसा होता है? ये जीरो है, जीरो में क्या होता है? इसका वैल्यू वन होती है। और पाई बाई टू में क्या होता है? इसका वैल्यू
जीरो हो जाती है। तो ग्राफ ऐसे जाके ऐसे होगा, ठीक है, फिर ऐसे जाके ऐसे होगा, ऐसे जाते रहेगा। सिमिलरली इस माइनस पाई बाई टू है, इसमें भी ज़ीरो होगा, फिर ऐसा होगा, फिर ऐसा होगा। दिस इज द शेप ऑफ दी, दिस इज योर वाई एक्सिस। ओके, अब देखो वाई एक्सिस के, वाई एक्सिस को अगर जो सिमेट्री अगर मान लेते हैं आप सिमेट्री मानिए, क्या है वाई इक्वल टू कॉस एक्स ग्राफ, ये क्या है इवन फंक्शन है, ऑलरेडी वी प्रूव इट, दिस फंक्शन इज व्हाट इवन फंक्शन। उस साइड में इसका शेप देखो और उस साइड में उसका शेप देखो, ये शेप, ये शेप, इस प्लेस में, इस प्लेस में, इस प्लेस में, इस प्लेस में, एक ही शेप है, सेम टाइप ऑफ शेप। सो दैट्स वाई दिस कर्व इज सिमेट्रिकल अबाउट व्हाट वाई, शेप ऑफ द कर्व इन दिस साइड एंड शेप ऑफ द कर्व इन दिस साइड आर सेम, understood, and therefore we can say it is symmetrical about y. So even function is what? From this two result we can conclude that even function are always symmetrical about what? Y axis, very very important, you remember. So finally you can conclude that even function is symmetrical about y एक्सिस, हो गया, ठीक है। नाउ ऑड फंक्शन के बारे में बताएं, जैसे एक एग्जांपल लिया था y इक्वल टू एक्स क्यूब, यह क्या है ऑड फंक्शन है, इट इज एन व्हाट टाइप ऑफ फंक्शन, ऑड फंक्शन। इसका ग्राफ होती है, आप कोई भी पॉइंट ले लो और आप ग्राफ ड्रॉ करो, इसका ग्राफ ऐसा मिलेगा, दिस टाइप ऑफ ग्राफ, के जिस जीरो से बड़ा जीरो से छोटा। ये एक्स क्यूब है, इज इन पॉलिनोमियल फंक्शन, इसका डोमेन क्या है, सेट ऑफ रियल नंबर। यू पुट सम, सपोज एक्स इक्वल टू जीरो पुट करने से जीरो होगा, एक्स इज इक्वल वन पुट करने से ये होगा, एक्स इज इक्वल माइनस वन पुट करे तो ये होगा, होगा कि नहीं, अंडरस्टूड। सो दिस टाइप ऑफ फंक्शन कॉल व्हाट, ऑलरेडी वी प्रूव दैट इट इज ऑड फंक्शन। नाउ इफ यू कंसिडर ए पॉइंट हियर, ओरिजिन से इसका डिस्टेंस क्या है, जितना डिस्टेंस होगा सेम टाइप ऑफ ये फंक्शन में, इसमें एक पॉइंट लिया करो, तो ओरिजिन से ये डिस्टेंस कितना होगा, ये अगर पी वन है तो ये भी पी वन होगा। इफ यू टेक ए पॉइंट हियर, इस भी पॉइंट पॉइंट हियर, यू सी बोथ द डिस्टेंस आर व्हाट, इट इज पी टू, देन इट इज ऑल्सो पी टू, अंडरस्टूड। दैट मीन दिस कर्व इज सिमेट्रिकल अबाउट व्हाट, ओरिजिन, ओरिजिन से इस साइड में कोई भी कर्व में पॉइंट लिया करो, कोई भी एक पॉइंट इसमें ले रहा हो, इसका डिस्टेंस इसमें एक ले लो, ये डिस्टेंस, ये सारे डिस्टेंस क्या होगा, इक्वल होता है। सो इन सच केसेस यू कैन से द कर्व इज सिमेट्रिकल अबाउट ओरिजिन, ओरिजिन से ये उधर कर्व का डिस्टेंस, पॉइंट का डिस्टेंस और उधर कर्व में पॉइंट का डिस्टेंस क्या है, सेम रहता है, सेम पैटर्न का पॉइंट मैं कह रहा हूँ, इसमें एक पॉइंट लिया तो सेम टाइप ऑफ प्लेस में एक पॉइंट लिया तो दोनों डिस्टेंस क्या है, सेम रहेगा। इफ़ इट इज सो देन सच टाइप ऑफ फंक्शन इज कॉल्ड व्हाट, ऑड फंक्शन। दैट मीन ऑड फंक्शन इज व्हाट, सिमेट्रिकल अबाउट ओरिजिन, ऑड फंक्शन इज व्हाट, सिमेट्रिकल अबाउट ओरिजिन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सिमेट्रिकल अबाउट ओरिजिन। साइन का ग्राफ अगर देखिए आप, साइन का ग्राफ, साइन, साइन का ग्राफ कैसे होता है, ऐसा होता है, अंडरस्टूड। इट इज़ ज़ीरो, इट इज़ पाई, इट इज़ व्हाट, टू पाई, इट इज़ माइनस पाई, इट इज़ माइनस टू पाई, ओके ओके। साइन पाई इक्वल टू ज़ीरो, साइन टू पाई इक्वल टू ज़ीरो, साइन पाई इक्वल टू माइनस पाई इक्वल टू ज़ीरो, साइन माइनस टू पाई, यू गॉट इन द फर्स्ट ईयर, ओके। नाउ ये ओरिजिन से अगर इसमें एक पॉइंट लिया करो तो इसका डिस्टेंस, इसमें एक पॉइंट लिया करो, सेम जैसे मैंने ग्राफ अच्छा से नहीं किया, ऐसा होगा ग्राफ, अंडरस्टूड। तो उसमें एक पॉइंट लिया करो, दोनों का डिस्टेंस क्या है, इफ यू कंसीडर ए पॉइंट हियर, इसमें इतना डिस्टेंस, इसमें इतना डिस्टेंस सेम है। इफ कंसीडर ए पॉइंट हियर, ओरिजिन से ये डिस्टेंस, इसमें एक पॉइंट लिया करो, ओरिजिन से ये डिस्टेंस, दोनों क्या होगा, सेम होती है। दैट मीन दिस टाइप ऑफ कर्व आर व्हाट कॉल्ड
सिमेट्रिकल अबाउट ओरिजिन, अंडरस्टूड। एंड सिमेट्रिकल अबाउट ओरिजिन जो कर्व होती है ये ऑटोमेटिकली ऑड फंक्शन हो जाती है। यह क्या होती है, द शेप इज व्हाट सिमेट्रिकल अबाउट ओरिजिन, तो आप ऑटोमेटिकली क्या कहेंगे, इट इज़ एन ऑड फंक्शन। आपको एक्स के जगह में माइनस एक्स पुट करने का ज़रूरत नहीं, फंक्शन का ग्राफ देख के आपको पता चल जाएगी कि ये फंक्शन ऑड है या इवन है। अंडरस्टूड, ये एक टेस्ट करने का तरीका, आसान तरीका। इवन फंक्शन सिमेट्रिकल अबाउट ओरिजिन, ऑड फंक्शन सिमेट्रिकल अबाउट, इवन फंक्शन सिमेट्रिकल अबाउट वाई एक्सिस एंड ऑड फंक्शन सिमेट्रिकल अबाउट ओरिजिन, ये आपको पता हो जाए। सो वी अंडरस्टैंड व्हाट इज इट ऑड फंक्शन एंड व्हाट इज इवन फंक्शन। सो रिलेटेड टू दिस देयर इज अ प्रॉपर्टी इन डेफिनेट इंटीग्रल, देयर इज अ प्रॉपर्टी एंड आई एम गोइंग टू डिस्कस दिस प्रॉपर्टी नाउ। प्रॉपर्टी इज प्रॉपर्टी नंबर 6 आई थिंक। सो इंटीग्रेशन माइनस ए टू ए एफ एक्स डी एक्स इक्वल टू, देर इज अ टू रिजल्ट, वन इज 2 इंटू 0 टू एफ एक्स डी एक्स एंड अनदर इज व्हाट 0। देर आर टू रिजल्ट ऑफ दिस इंटीग्रल। ये रिजल्ट कब होगा, व्हेन एफ एक्स इज इवन and it is result when very very important when fx is odd। जब fx odd हो जाएगी, इस टाइप का इंटीग्रल माइनस ए टू ए, जैसे माइनस वन टू वन, माइनस टू टू टू, माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू, ऐसा होना चाहिए। ठीक है, माइनस पाई बाई फोर टू पाई बाई फोर, इस टाइप का इंटीग्रल में अगर आप ये फंक्शन को odd आप शो करेंगे, इफ़ यू शो दैट इट इज odd फंक्शन, देन डेफिनेटली यू कैन से इट इज़ ए जीरो, वेरी यूजफुल प्रॉपर्टी। एंड इफ़ इट इज़ एन इवन फंक्शन तो क्या होगा, इंटीग्रल 2 इंटू 0 टू एफ एक्स डी एक्स हो जाएगा। लिमिट क्या होगा, माइनस ए टू ए नया माइनस ए टू ए रिप्लेस होकर 0 टू ए होगा और उसके साथ क्या होगा, 2 मल्टीप्लाई होगा। मैं एग्जांपल शो करता हूँ आपको, जैसे सपोज आपको अगर ऐसा क्वेश्चन है, माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू, ओके साइन स्क्वायर एक्स, ये एक इंटीग्रल है, ये योर एफ एक्स, दिस इज योर एफ एक्स, ओके एफ एक्स इज व्हाट साइन स्क्वायर एक्स, तो एफ ऑफ माइनस एक्स क्या होगा। अब चेक करें ये ऑड है कि नहीं, इवन है। जब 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 आपको ऐसा लिमिट मिलेगी तो आप ऑलवेज थिंक अबाउट दिस पर्टिकुलर रिजल्ट, ये प्रॉपर्टी में आने की कोशिश, दिमाग इट ऑटोमेटिकली इस प्रॉपर्टी में आ जाना चाहिए। साइन स्क्वायर एक्स क्या है, माइनस एक्स, अंडरस्टूड, विच कैन बी रिटन एज व्हाट, साइन माइनस एक्स होली स्क्वायर, ये सो नो, एंड साइन माइनस एक्स इज इक्वल टू व्हाट, माइनस साइन एक्स, माइनस साइन एक्स होली स्क्वायर क्या होगा, अल्टीमेटली क्या होगा, साइन स्क्वायर एक्स होगा, होगा कि नहीं, एंड व्हिच इज इक्वल टू व्हाट, एफ एक्स, फाइनली एफ ऑफ माइनस एक्स इज इक्वल टू व्हाट, एफ एक्स मिल गया। तो आप इसको क्या कह सकते हो, इट इज एन इवन फंक्शन, सो इट इज इवन। अगर ये इवन है तो ये इंटीग्रल क्या होगा, टू इंटू जीरो टू पाई बाई टू साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है, इसके बाद उसका इंटीग्रल करेंगे। साइन स्क्वायर का एक्स का क्या इंटीग्रल है, टू अगर अंदर ले जाए, टू साइन स्क्वायर एक्स इज इक्वल टू व्हाट, वन माइनस कॉस टू एक्स, एंड इसके बाद उसको इंटीग्रल करे, लिमिट पुट करे, हो गया। अंडरस्टूड, नाउ टेक अनदर एग्जांपल, सपोज माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू टेन टू द पावर 11 एक्स डी एक्स, ये देखो पावर इतना बड़ा हो गया, उसका अगर नॉर्मल इंटीग्रल करे तो हवा निकल जाएगी, ठीक है, सबका हवा निकल जाएगी। तो ये इसको कैसे मैं एक हलवा बना देता हूँ, देखो ये एक हलवा प्रॉब्लम है, जब आप उसको सॉल्व करेंगे आपको लगेगा कि वाह क्या मजा है, ठीक है। तो इसका प्रॉपर्टी का एक यूजफुलनेस है, ये प्रॉपर्टी अगर यूज करेंगे तो आपका मजा आएगा। तो आप इस फंक्शन को चेक करें, ऑड है कि इवन है। तो एफ एक्स सपोज ले रहे, ये एफ एक्स है 10 to the power 11x, ओके, देन यू राइट एफ ऑफ माइनस एक्स, एक्स की जगह में माइनस एक्स पुट करें, 10 to the power 11 माइनस एक्स, उसको लिख सकते हो 10 माइनस एक्स होल टू द पावर 11, ओके लिख सकते हैं कि नहीं, एंड 10 माइनस एक्स इक्वल व्हाट, माइनस 10x, ओके इट इज इक्वल टू व्हाट, माइनस 10x, मैंने थोड़ा
डिटेल्स क्या है, आप इतना डिटेल्स मत जाओ, सीधा करने की कोशिश करो, ये सारी चीज़ दिखने का ज़रूरत नहीं। माइनस है और ऊपर में पावर क्या है, ऑड है, तो रिजल्ट क्या है, ये माइनस आए, माइनस 10 टू द पावर 11x, और माइनस ये क्या है, एफ एक्स। तो फाइनली एफ ऑफ माइनस एक्स इज इक्वल टू व्हाट, माइनस एफ एक्स, मीन्स ऑड फंक्शन। तो ये फंक्शन क्या है, इट इज़ व्हाट, फोर। ये अगर ऑड है तो अकॉर्डिंग टू आवर रूल इफ इट इज इक्वल टू व्हाट, जीरो। तो देखो प्रॉब्लम कितना आसान है। सो प्रॉपर्टी इज़ वेरी वेरी यूजफुल। तो आप प्रॉपर्टी जानेंगे, इस्तेमाल करेंगे, प्रॉब्लम में यूज़ करेंगे, तो आप प्रॉब्लम को क्या बनाएंगे, सिंपलेस्ट बनाएंगे, हलवा बनाएंगे, ठीक है, बहुत मज़ा आएगा। सो दिस इज़ द प्रॉपर्टी एंड आई विल प्रूव इज नाउ एंड एंड ऑफ द क्लास टुडे। सो लेट अस गोइंग टू प्रूव इट। When fx is what, odd, this is the zero होने से क्या होगा, fx क्या होगा, odd हो जाएगी, understood? अभी हम solve करेंगे इस problem को, क्या करेंगे, proof करेंगे, ठीक है। इस integral को नाम दिया जाए I, let I equal to what, integration minus a to a एफ एक्स डी एक्स। समझने की कोशिश करो, ये ए क्या है, इट इज़ ए रियल नंबर, एनी रियल नंबर, जैसे टू टू थ्री थ्री, माइनस थ्री टू थ्री वन, माइनस वन टू वन, पाई बाई टू टू, माइनस पाई बाई टू टू पाई, ऐसा कुछ होगा, ठीक है। माइनस ए और ए के बीच रियल नंबर है, दोनों के बीच क्या नंबर आपको कन्फर्म है, हमें एक नंबर है, माइनस ए है ए, दोनों दोनों के बीच जीरो तो है, वी नो कन्फर्म दैट देयर इज़ ए जीरो। इफ इट इज़ वन देन इट इज़ माइनस वन देन इट इज़ वन, जीरो है, इट इज़ माइनस टू देन इट इज़ टू, जीरो है, माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू, जीरो है, तो जीरो कन्फर्म है। तो आप एक इंटीग्रल को ऐसा लिख सकते हो, दूसरा इंटीग्रल को जीरो से यह लिख सकते हो। कौन सा प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी नंबर थ्री यूज़ करो। इसमें क्या यूज़ करेंगे, प्रॉपर्टी नंबर थ्री यूज़ करेंगे। प्रॉपर्टी नंबर थ्री यूज़ करेंगे तो क्या होगा, माइनस ए टू जीरो वन इंट्री करेंगे, एंड अनदर इंटीग्रल इज़ वाट, जीरो टू ए एफ एक्स डी एक्स। प्रॉपर्टी नंबर थ्री क्या था, इफ ए लेस देन सी लेस देन बी देन माइनस ए टू सी एफ एक्स डी एक्स प्लस सी टू ए सी टू बी एफ एक्स डी एक्स। ओके, नहीं ये सी क्या है, इसमें जीरो है, व्हाट इज ए, ए इक्वल टू माइनस ए, बी इक्वल टू व्हाट, प्लस ए, अंडरस्टूड। नाउ आपकी इस इंटीग्रल में जाओ टू जू जीरो टू ए एफ एक्स डी एक्स है, तो ये इंटीग्रल को हम कुछ नहीं करेंगे, ये फिक्स रख देंगे, सिर्फ ये इंटीग्रल को थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश करेंगे, ये माइनस है, सो इट इज रिटन एज व्हाट, आई वन प्लस 0 to a f x dx, this is your what, I, okay, remember this particular, this is relation number 1, ठीक है। Now हमें I1 को modification करना है, now I1 equal to integration minus a to 0 f x dx। ना वेरी वेरी इंटरेस्टिंग इज़ दैट, आपको ये इंटीग्रल में माइनस हटाना है, ये जो लिमिट में माइनस है उसको हटा के क्या बनाए, प्लस बनाना है, ये पहला ऑब्जेक्टिव है। कैसे बनाएंगे, इफ़ आई सपोज एक्स इज इक्वल टू व्हाट, माइनस जैड, तो एक्स का लिमिट अगर माइनस ए पुट करे तो जैड का लिमिट क्या होगा, प्लस हो जाएगी, दैट्स व्हाई वी विल यूज़ द सब्स्टिट्यूशन लैट एक्स इज इक्वल टू व्हाट, माइनस जैड, ऑब्जेक्टिव इज़ दैट ये लिमिट को प्लस करे, तो डी एक्स इक्वल टू व्हाट, माइनस डी जेड, दे आर फॉर एक्स इक्वल टू ए हो जाए, आई एम सॉरी माइनस ए हो जाए तो जेड क्या होगा, इसमें अगर माइनस ए पुट करें तो जेड का वैल्यू क्या होगा, ए होगा, एक्स का वैल्यू जीरो पुट करें तो जेड का वैल्यू क्या होगा, जीरो ही होगा, होगा कि नहीं। तो आपका इंटीग्रल क्या हो रहा है, योर इंटीग्रल बिकम्स व्हाट, ये लिमिट क्या हो रहा है, ए हो रहा है, ये लिमिट जीरो हो रहा है, और x के जगह में क्या हो रहा है, माइनस एक्स डी एक्स, अंडरस्टूड। फिर क्या करेंगे, और एक माइनस भी आएगा, माइनस डी जेड, इसमें माइनस आएगा, बाहर आ जाएगी, डी एक्स के जगह में क्या हो रहा है, माइनस डी जेड आ रहा है, हम इसमें हम सॉरी जेड लिखेंगे, नहीं जेड डी जेड, ओके, एक्स इज रिप्लेस बाय माइनस जेड,
एंड डी एक्स इज रिप्लेस बाई वाट माइनस डिजिट माइनस बार आ गया और अकॉर्डिंगली लिमिट चेंज हो गया है. अंडरस्टूड. नाउ फिर प्रॉपर्टी नंबर टू यूज़ करें क्योंकि मेरे को एक ये लिमिट कहाँ चाहिए, ऊपर चाहिए. तो ऊपर जाने के लिए क्या करना है, लिमिट को इंटरचेंज करें. व्हेन एवर यू इंटरचेंज द लिमिट तो क्या होगा, और एक माइनस आके ये दोनों प्लस हो जाएगी. जीरो टू ए एफ ऑफ माइनस जेड डी जेड. ये सुनो, तो ये प्रॉपर्टी मैंने नहीं लिखा, आप प्रॉपर्टी को लिख लेना, ठीक है. आप साइड में प्रॉपर्टी मेंशन करना. फिर इसको क्या लिख सकता हो, आप लोगों को प्रॉपर्टी नंबर वन पता है, कोई भी जेड को आप एक्स लिख सकते हो. तो यू कैन राइट जीरो टू ए एफ एक्स डी एक्स. अंडरस्टूड. आप लिख सकते हो. तो ये आपका आई वन है. अंडरस्टूड. ये क्या है, आई वन है. क्लियर. नाउ वी आर गोइंग टू अप्लाई द रिजल्ट ऑफ ऑर्डर इवन. इफ एफ एक्स इज इवन देन क्या होगा, एफ ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू क्या होगा, एफ एक्स होगा. होगा कि नहीं, माइनस एक्स के एफ ऑफ माइनस एक्स की जगह में क्या होगा, एफ एक्स होगा. तो आई वन क्या हो रहा है, देयर फॉर आई वन बिकम्स जीरो टू ए एफ ऑफ माइनस एक्स क्या होगा, एफ एक्स हो जाएगी इंटू डी एक्स हो गया. हो गया. हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए आई. फाइनली हमें क्या चाहिए, ये चाहिए. Therefore, I equal to. I equal what? I1 का वैल्यू क्या मिला इवन होने से, 0 टू ए एफ एक्स डी एक्स, और उसके साथ तो ये है 0 टू ए एफ एक्स डी एक्स. दोनों तो सेम इंटीग्रल है, तो क्या होगा, 2 इंटू इंटीग्रेशन 0 टू ए एफ एक्स डी एक्स. यस, I think you understand. So when fx is an even function, then I means what? Integration minus 2a to a fx dx can be written as what? 2 into 0 to a fx dx. Yes. Okay. Now if fx is odd, odd होने से क्या होता है? F of minus x is equal to what? माइनस एफ एक्स होता है, होता है कि नहीं. तो आपका आई वन क्या होगा, देयरफॉर आई वन इज इक्वल टू क्या मिला था हमें, आई वन जीरो टू ए एफ ऑफ माइनस एक्स डी एक्स, ये मिला था, राइट. अभी आई वन को माइनस एक्स की जगह में क्या रिप्लेस करेंगे, माइनस एफ एक्स रिप्लेस करेंगे. अगर माइनस एफ एक्स रिप्लेस करेंगे तो माइनस बाहर आएगी, माइनस बाहर आने के बाद जीरो टू ए एफ एक्स डी एक्स हो जाएगी. इसके बाद आपका आई क्या हो रहा है, आई में आई वन पुट करो, देयरफॉर आई इक्वल टू, देयरफॉर आई इक्वल टू आई वन क्या है, माइनस जीरो टू ए एफ एक्स डी एक्स प्लस, इसके साथ तो ये है जीरो टू ए एफ एक्स डी एक्स. तो दोनों कैंसिल हो गए, क्या हो रहा है, रिजल्ट क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है. तो अल्टीमेटली आई मीन्स व्हाट, व्हाट इज योर आई, आई इक्वल टू व्हाट, आई मीन्स व्हाट, माइनस ए टू ए एफ एक्स डी एक्स, माइनस ए टू ए एफ एक्स डी एक्स इज इक्वल टू व्हाट. अब इवन होने से क्या रिजल्ट मिला था हमें, टू इंटू जीरो टू ए एफ एक्स डी एक्स. इफ एफ एक्स इवन, एफ एक्स क्या है, इवन है, और इक्वल टू व्हाट, जीरो. इफ एफ एक्स ऑड, ये जीरो मिला है हमें, ठीक है. तो इन दिस वे यू कैन प्रूव. मोस्ट इंपॉर्टेंट यूजफुल ऑफ दिस प्रॉपर्टी इज दिस वन, कैसे जीरो मिले. बहुत सारी प्रॉब्लम है हम करेंगे, इस टाइप का इंटीग्रल मिले तो हम क्या करेंगे, इक्वल टू जीरो ऑड फंक्शन हो रहा है कि नहीं, हमारा दिमाग में जिस इस टाइप का अगर प्रॉब्लम मिलने के बाद हम दिमाग में ऑटोमेटिकली स्विच आना चाहिए कि क्या ये ऑड फंक्शन होता है कि नहीं. अगर ऑड फंक्शन होगा तो ये ज़ीरो हो जाएगी, और इवन फंक्शन होगा तो ऐसा होगा.
अगर ऑड भी नहीं हो रहा है, इवन भी नहीं हो रहा है, तो दिस इज़ ए क्वेश्चन। तब जाके आप कौन सा प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, इस टाइप का कुछ प्रॉब्लम भी हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। सो आई होप यू अंडरस्टैंड। सो दिस इज़ द क्लास वेयर आई डिस्कस अबाउट द प्रॉपर्टीज एंड आई हैव प्रूव्ड सम प्रॉपर्टीज एंड ऑल्सो शो यू स्मॉल एप्लीकेशन ऑफ दिस पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज। ओके, गो थ्रू द प्रॉपर्टीज, रिमेंबर द प्रॉपर्टीज बिकॉज यू आर गोइंग टू अप्लाई इन कमिंग डेज। बिकॉज इन डेफिनेट इंटीग्रल में क्या होती है, इन इनडिफाइनेट एंड डेफिनेट मिलके और डिफरेंशियल इक्वेशन मिलके ऑलमोस्ट डिफरेंशियल इक्वेशन छोड़ दे 20-22 मार्क्स रहती है। तो वहाँ में ज़्यादा क्वेश्चन आती है डेफिनेट इंटीग्रल में। इनडिफाइनेट से एक 4-5 मार्क का क्वेश्चन आएगा या 6 मार्क होगा, बट डेफिनेट से ज़्यादा क्वेश्चन रहेगी। इसीलिए डेफिनेट इंटीग्रल इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड प्रॉपर्टी इज़ अटमोस्ट इम्पॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप लोगों को अगर मेरे क्लास अच्छा लग रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब भी कर ले, बेल आइकन को भी दबा दीजिए, सो दैट व्हेनेवर आई अपलोड एनी वीडियो यू कैन गेट इन्फॉर्मेशन। ओके, सो इन दिस पैंडमिक सिचुएशन दिस इज़ आवर जॉब टू गिव द सर्विस टू द नीडी स्टूडेंट्स। सो थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट।